अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, जावेद इलेक्ट्रॉनिक में आप सबको खुशामदीद। ये हम एक फ्रिज के लिए आया है, सेट बाय सेट एलजी का फ्रिज है और इसका जो प्रॉब्लम है कंप्रेसर ऑन नहीं करता था। तो ये इसका जो पीसीबी बोर्ड था इन्वर्टर, वो कस्टमर ने एलजी को कॉल किया तो वो लोग लेके गए थे मगर नहीं बना। फिर हमारे से रब्ता किया तो हमने कहा हम यही वाला बोर्ड आपके लिए बनाएंगे। तो आज हम बोर्ड लेके आए हैं। ये इसका बोर्ड है और इसका जो है हमने आईपीएम आईसी चेंज कर दिया। ये वाला आईपीएम आईसी यहाँ पे लगा हुआ है और ये इसका बैक साइड है, आप देख सकते हैं। सोल्डिंग हमने कर दिए, इंस्टॉल कर दिए। तो बोर्ड आज मैं लेके आया हूँ कस्टमर के घर में। तो अभी आईसी भी आपको दिखा देता हूँ कि जो आईसी हमने ऑर्डर किया है। ओके गाइस, ये आईसी हमने इसके चेंज कर दिया। इसको इन्वर्टर कंप्रेसर के लिए लगा हुआ था आईपीएम, इसको आईपीएम बोलता है, आईसी है। ये कंप्रेसर जब नहीं चलता है बाकी सब कुछ काम करता है, लाइट वगैरह सब कुछ आता है, और कंप्रेसर ऑन नहीं करते तो आईपीएम आईसी ख़राब हो सकता है। और यह इसका जो बैक साइड पे ये वाला आईसी होता है, प्रोग्रामिंग आईसी, ज़्यादातर ये ख़राब होता है। तो अभी तो हमने इसको ये चेंज कर दिया। अभी ट्राई करते हैं कि क्या आईसी चेंज होने से हमारा जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो सकता है या नहीं। तो गैस अभी हम इसको लगा लेते हैं यहाँ पे और फिर चेक करते हैं क्या हमारा कंप्रेसर होगा है कि नहीं। सॉकेट जितने भी हैं वो अच्छी तरीके से लगा दें। ओके गाइस, एक मिनट तो इसमें और कोई मसला नहीं था, सिर्फ आईपीएम का मसला था। और कंपनी वाले जो बंदे भेजे थे तो वो लोग कह रहे कि इसका जो स्पेयर पार्ट है वो मिलता नहीं है, पाला रोला। और हमने कहा कि हम इसको अपना 100% देंगे, अगर बन गया तो पे कर देना, अगर नहीं बना तो हमारा नुकसान होगा। तो कस्टमर बहुत खुश हुआ, फिर चलो ले जाओ। वो लोग को ठीक है, नहीं है तो बस। उन लोगों ने दूसरा फ्रिज लिया है, वो वाला भी दूसरा फ्रिज भी ले गया। एटोलक्स का जो है सेट बाई सेट का दूसरा ले गया, मगर कस्टमर कह रहे कि हमारे लिए ये वाला भी दिया है। तो देखते हैं क्या जो हमने इसमें काम किया उसकी वो हो गया कि नहीं। वैसे गाइस मैंने जो है सारे जो इसका सॉकेट है सारे लगा दिए, जहाँ जहाँ जो सॉकेट लगता था वो हमने लगा दिया है ताकि कोई मसला ना हो। ओके गाइस, तो ये फिट हो गया। इसका ये वाला आईपीएम ख़राब था तो आईपीएम हमने बना दिए इसका। और अभी जो है इसका बैक कवर खोल लेते हैं और चेक करते हैं क्या अभी कंप्रेसर ऑन होता है कि नहीं। तो गाइस अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, दोस्तों के साथ भी शेयर करना। और जो हमारे नए व्यूज़ हैं उसको गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करना। ओके गाइस,
तकरीबन इसका आईसी जो है वो मे बी 15 से 18 दिन तक पहुंच गया यहाँ पे। तो थोड़ा सा इसको सर्विस भी करवाना है। मैं स्विच लगा देता हूँ, चेक करते हैं क्या जो हमारा कंप्रेसर है वो चलता है कि नहीं। ये इसका जो कंडेंसर कॉइल के लिए फैन लगाए, तो जब फैन स्टार्ट हो जाएगा तो कंप्रेसर भी स्टार्ट हो जाएगा। ओके गाइस, देखते हैं क्या अभी भी वही प्रॉब्लम दे रहे। तो गैस हमारा जो कंप्रेसर है वो ऑन हो गया। हमने जो आईसी चेंज किया था उसी का मसला था। तो ये आप देख सकते हैं, इसका कंडेंसर कॉइल जो है ये प्रेशर वाला पाइप यहाँ से यहाँ पे आया है, तो ये भी गर्म हो गया। तो मतलब ये है कि कंप्रेसर अपना काम शुरू कर दिया। तो गैस यही इसका मसला था। अगर आपके पास भी इस तरह फ्रिज का कोई मसला है तो आईसी चेंज करके आप इसको रिप्लेस कर सकते हो। ओके गाइस, तो ये वाला फ्रिज कस्टमर ने कहा कि हमारे घर में कुछ पार्टी था, उसकी वजह से ने दूसरा फ्रिज ले लिया, मगर ये भी बना रहे, कह रहे कि इसको भी बनाना है। तो गाइस ये इसका टेम्परेचर जो है फ्रीज़र का और चिलर साइड, ये इसका फ्रीज़र साइड है। ओके गाइस, और ये इसका जो है चिलर साइड है। ओके गाइस, तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और दोस्तों के साथ भी शेयर करना। ओके गाइस, ये इसका कंप्रेसर का जो लेबल है पे लिखा हुआ है FC150NAMA। ओके गाइस, तो ये हमारा कंप्रेसर A1 काम कर रहा है। थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइस। ओके, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।